एक घने जंगल में गजराज नाम का एक हाथी रहता था। एक दोपहर उसने देखा कि एक नन्ही चिड़िया का घोंसला तेज हवा से नीचे गिर गया है और उसके बच्चे डरे हुए हैं। गजराज ने अपनी सूंड से बड़ी सावधानी से घोंसला उठाया और उसे वापस पेड्डिएज की ऊंची और सुरक्षित डाल पर रख दिया। चिड़िया ने खुश होकर गाना गाया। उस दिन गजराज को एहसास हुआ कि असली ताकत दूसरों की रक्षा करने में है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जी।